दोस्तों, ये 3 पावरफुल सामग्री हम सब के किचन में होते हैं और ये तीनों जब एक साथ आ जाए तो बहुत ही पावरफुल रेमेडी तैयार होगी जो सर्दी जुकाम कफ को भगाने के लिए जो है 1 चम्मच मात्र काफी है। दोस्तों, हर गृहिणिया को ये तीनों चीज के गुण के बारे में पता है तो मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, आपको करना क्या है, अदरक लेना है। अदरक को अच्छे से धो के क्रश करके रस निकाल लीजिए। रस निकालते निकालते कौन सी सिटी से वीडियो देख रहे हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी तक फॉलो नहीं किया है कृपया फॉलो भी कीजिए, ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए ताकि औरों के घर से भी सर्दी जुकाम भाग जाए। और हाँ, प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिएगा। उसके बाद मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच शहद। ये हम 4 लोगों के लिए बना रहे हैं, 2 बड़े और 2 बच्चे। बच्चों को हम ½ टेबल स्पून देंगे, अगर ज्यादा छोटे हैं तो गुनगुने पानी में मिक्स करके दीजिए। और बड़े 1-1 चम्मच लेंगे, रात के टाइम में पिला करके और सुला दें।